ये हमारे पास मान के चलिए एक्स और वाई एक्सिस है, ठीक। ये और हाँ, अगर किसी फंक्शन का ग्राफ इस तरह का है, मान लो y इक्वल टू एफ एक्स का, ये बताओ 1 पॉइंट, 2 पॉइंट, 3 पॉइंट और 4 पॉइंट पे एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, तो कितने, हाँ, अगर हम इक्वेशन लिखते हैं एफ एक्स इक्वल टू 0, तो इसका कितना रूट्स होगा? हाउ मेनी रूट्स ऑफ 4। दिस है? 4। हाँ, तो एफ एक्स इक्वल टू 0 विल हैव 4 डिस्टिंक्ट रूट्स। क्यों डिस्टिंक्ट होगा? डिस्टिंक्ट मतलब डिफरेंट, डिफरेंट। क्योंकि ये अलग अलग पॉइंट पे कट कर रहा है। ये मान लेते हैं x1 0 हो गया, ये x2 0 हो गया, ये x3 0 हो गया, ये मान के चलो x4 0 हो गया, ठीक है ना। तो x इक्वल हाँ, टू x1, x2, x3, x4, ये 4 डिफरेंट रूट्स हो जाएंगे, हाँ। ठीक है। अच्छा, हम्म, अब बताओ, दूसरा एक ग्राफ हम ड्रॉ करते हैं, और ग्राफ हम ड्रॉ करते हैं इस तरह से। अब बताइए, अगर किसी फंक्शन y इज इक्वल टू जी एक्स का ग्राफ ये है, तो अब बताइए तो कितने रूट्स होंगे यहाँ पे? 3। 3, ठीक है, 3 रूट्स होंगे। आपने कहा ये अगर हम x1 0 बोलते हैं, ये x2 0 बोलते हैं, ये x3 0 बोलते हैं, तो यहां पर देखिए ये ग्राफ इसको टच कर रहा है। बेसिकली gx इक्वल टू 0 का 5 रूट्स होगा। अब 5 रूट्स में x इक्वल टू x1 2 बार आएगा, x1 x1, x2 x2, लेकिन x इक्वल टू x3 एक बार आएगा। क्यों ये 2 बार आया? क्योंकि ग्राफ यहां पे टच किया है x एक्सिस को। और याद करो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको मैं बताया था, ये आप जानती होंगी कि ये वाला ग्राफ जब क्वाड्रेटिक का होता है, तो यहां पर क्या होता है, x1 और x2 का वैल्यू यानी अल्फा का वैल्यू बीटा के बराबर हो जाता है, और डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू इक्वल टू 0 होता है। याद करो, क्वाड्रेटिक में इस तरह का ग्राफ आपने देखा होगा। हम्म, देखा है या नहीं देखा है? हाँ, देखा है ना। तो ये है कहानी। तो यहाँ पे आपका ग्राफिकल कंसेप्ट क्लियर हो गया। अगर हाँ, मान के चलिए ग्राफ इस तरह का है, मान लो y इज इक्वल टू वी एक्स एक फंक्शन है, ये वी एक्स इक्वल टू 0 का कितना रूट्स होगा, तो आप क्या बताएंगे? एक रूट। एक रूट होगा, वेरी गुड। यहां पर तो एक रूट होगा, यानी x, हम्म, अगर हम इसको x1 0 बोलेंगे, तो आप बोलेंगे x इक्वल टू x1, इसका 1 रूट होगा। ठीक बात है, चलिए बहुत बढ़िया। चलो इतना तो बता दी कम से कम। अब चलो, ये अगर आपका x एक्सिस है और y एक्सिस है, अगर कोई फंक्शन का ग्राफ इस तरह का हो या इस तरह का हो, मान लीजिए, तो y इज इक्वल टू एफ एक्स का या तो ये ग्राफ हो, और y इज इक्वल टू जी एक्स का मान लेते हैं ये ग्राफ है, तो बताइए तो एफ एक्स इक्वल टू 0 का कितना रूट्स होगा, और जी एक्स इक्वल टू 0 का कितना रूट्स होगा? रूट नहीं होगा, इमेजिनरी रूट्स हो सकता है। इसका मतलब इसका एफ एक्स इक्वल टू 0 हैज नो नो, रियल रूट्स। नो रियल रूट्स। यहाँ जी एक्स इक्वल टू 0 हैज नो रियल रूट्स। ये नो। बात समझ में आ गया? हाँ, कॉम्प्लेक्स हो सकता है, लेकिन रियल रूट्स यहां पे नहीं होगा। इसका मतलब एक हो गया कि रियल रूट्स होने के लिए इस ग्राफ को, एक्स एक्सिस को किसी न किसी पॉइंट पे या तो टच करना होगा या तो इंटरसेक्ट करना होगा। हाँ। ये बात समझ में आ रही है? तो यहां पर हम्म, एक बात हम कंफर्म कर देते हैं कि रूट्स 2 तरह का होता है। पहला होता है रियल और दूसरा होता है कॉम्प्लेक्स। ठीक है ना।
तो यहां पे हम लोग कॉम्प्लेक्स रूट्स की बात नहीं करेंगे, हम लोग रियल रूट्स ठीक। की बात करेंगे पूरे कैलकुलस में। हम्म, क्यों? क्योंकि कैलकुलस इज ऑल अबाउट रियल नंबर्स। पूरे कैलकुलस में आपने कहीं भी कॉम्प्लेक्स नंबर का जिक्र नहीं किया होगा, नहीं देखा होगा। ठीक बात है? इतनी बातें हम्म, कंफर्म है? क्लियर है? हाँ। अब चलिए दूसरी बात हम करने जा रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि रॉलेज थ्योरम के बारे में आप जानती हैं कि रॉलेज थ्योरम क्या है? आप जानती है कि y इज इक्वल टू एफ एक्स अगर एक फंक्शन है, इफ y इज इक्वल टू एफ एक्स इज, पहला, कंटिन्यूअस इन द क्लोज इंटरवल a to b, दूसरा, डिफरेंशिएबल ऑन ओपन इंटरवल a to b, तीसरा, एफ ए इक्वल टू एफ बी, देन देयर एग्जिस्ट at least one point x equal to c where c lies in between a to b, where f dash c is equal to 0। इसका मतलब क्या हुआ? dy by dx at x equal to c will be equal to 0। यही तो है रॉलेज थ्योरम कि कुछ और है? यही है। यही है। ठीक है। अब देखो, अगर रॉलेज थ्योरम को तुम जानती हो तो इसका मतलब क्या हुआ? अगर हम लिखते हैं y इज इक्वल टू एफ ऑफ ए, अब फंक्शन आपका y इज इक्वल टू एफ एक्स है, फंक्शन आपका क्या है? y इज इक्वल टू एफ एक्स है, और x का वैल्यू a पुट करने पर ये फंक्शन का वैल्यू किस पॉइंट पे आएगा? एफ ऑफ ए आएगा, और y इज इक्वल टू एफ ऑफ बी आएगा। अगर हम कहते हैं ये दोनों आपस में इक्वल है, इसका मतलब अगर हम ग्राफ बनाते हैं इस तरह से, मान लीजिए हाँ। ग्राफ अगर हम बनाते हैं, ये मान लीजिए ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, और ये हमारा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, ये ओरिजिन है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हम लिख देंगे, ये y इज इक्वल टू एफ एक्स का अगर ग्राफ है तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट a कॉमा एफ ए होगा, और इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट b कॉमा एफ बी होगा। तो देखिए, तो a और b के बीच में फंक्शन का ग्राफ में कहीं कोई टूट तो नजर नहीं आ रहा, कहीं कोई जंप नजर नहीं आ रहा। इसका मतलब फंक्शन क्या है? कंटिन्यूअस है क्लोज इंटरवल a टू b में। हाँ। और देखिए, इस ग्राफ के किसी भी पॉइंट पे ए से बी के बीच में कोई भी पॉइंट है, वहां पे टेंजेंट आप ड्रॉ कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं? हाँ। है ना? यहाँ भी टेंजेंट आप ड्रॉ कर सकती हैं, यहाँ भी कर सकती हैं, यहाँ भी कर सकती हैं, यहाँ भी कर सकते हैं, यहाँ भी कर सकते हैं, इस जगह पे भी कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हो गया? y इज इक्वल टू एफ एक्स इज डिफरेंशिएबल फ्रॉम दिस पॉइंट ए टू दिस पॉइंट बी। इस पॉइंट पे डिफरेंशिएबिलिटी नहीं की होगा। बात हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि ये ओपन पॉइंट है। ठीक है ना? है ना? हाँ। हाँ। तो दूसरा कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गया। अब देखिए, ये जो हाइट है, ए से परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे एक्स एक्सिस पे तो ए एल का वैल्यू क्या है? एफ ए है, और बी से परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं एक्स एक्सिस पे तो ये एम है, तो बी एम का वैल्यू क्या है? एफ ऑफ बी है। और क्या दिख रहा है? ये हाइट और ये हाइट आपका सेम है, इसका मतलब क्या हो गया? दिस हाइट इज सेम, तो एफ ए इक्वल टू एफ बी हो गया, यानी तीसरा कंडीशन आपका सेटिस्फाई हो गया। तो आप देखिए, हाँ। इस कर्व के एक पॉइंट, मैं पॉइंट को लोकेट कर रहा हूं ब्लैक कलर से, इस पॉइंट को देखिए, सी पॉइंट ये हो गया। इस पर जो टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं, क्या वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। इस डी पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, क्या ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। इस ई पॉइंट पे देखिए तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिख रहा है, यस। इस एफ पॉइंट पे देखिए पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिख रहा है। इस जी पॉइंट पे देखिए टेंजेंट जो है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, पैरेलल टू एक्स एक्सिस का मतलब क्या हुआ? इन सभी पॉइंट पे dy बाय dx का वैल्यू क्या है? 0 है। जीरो। तो क्या ये
कम से कम एक पॉइंट तो दिख ही रहा है ना, एक से हाँ ज्यादा भी हो सकता है जहां पे डेरिवेटिव जो होगा वो 0 होगा। यही रॉलेस थ्योरम ने कहा था। रॉलेस ने बेसिकली यही कहा था, समझ गए ना, कि रॉलेज ने ये हाँ कहा था कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है क्लोज इंटरवल में और ओपन इंटरवल में डिफरेंशिएबल है और तीसरा कंडीशन एफ ए इक्वल टू एफ बी है, तो कम से कम इस ग्राफ के ऊपर में कम से कम एक पॉइंट ऐसा अवश्य होगा जहां पे डेरिवेटिव ऑफ दैट फंक्शन इज इक्वल टू 0। कम से कम देयर एग्जिस्ट एटलीस्ट, हो सकता है एक से ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन कम से कम एक पॉइंट अवश्य ऐसा होगा जहां पे dy बाय dx की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये 0 हो जाएगी। अब इसका एल्जेब्रिक सिग्निफिकेंस क्या होता है ये बात हम बताने जा रहे हैं, और इसी पर क्वेश्चन आपको मिलेगा। समझ गए कि नहीं? हाँ फिर से हेलो, हाँ हाँ फिर से ज्वाइन करना, तो ये जूम मीटिंग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, फिर से ज्वाइन करना। हेलो रिया, हाँ रिया, अब देखो, अब मैं हाँ एक बात तुमसे पूछ रहा हूं। जैसे मान लीजिए एफ एक्स इक्वल टू एक्स माइनस वन इंटू एक्स माइनस टू है, यानी एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 है, ठीक? हाँ तो ये बताओ मुझे एफ एक्स इक्वल टू 0 का कितने रूट्स हैं और कौन कौन से होंगे? यानी दो रूट्स, 2 रूट और वो रूट्स क्या है, 1 और 2। एफ डैश एक्स कितना होगा बच्चा? 2x 2x माइनस अब बताओ तो एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 का कितना रूट हो गया? एक ही 1। हुआ, और वो रूट 3/2 है। अब जरा इसको देखो, क्या ये फंक्शन कंटिन्यूअस है? हाँ क्यों है? क्योंकि ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, और हम लोग जानते हैं कि एवरी पॉलिनोमियल फंक्शन इज कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल ऑन रियल नंबर। तो ये किसी भी इंटरवल में, जैसे अगर हम 0 से 4 के बीच में कहते हैं, क्योंकि इसका ग्राफ जो होता है वो क्या होगा, इसका ग्राफ आपको पता है, क्वाड्रेटिक का ग्राफ क्या होगा, ऐसा होगा। अपर हाँ और ये 2 पॉइंट होंगे 1 और ये 2 1 होगा, और 2। और ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस यहाँ पे होगा, है या नहीं है? अगर हम इस हाँ का कोई भी, जैसे अगर हम 0 की बात करें, तो 0 पर ये वैल्यू क्या होगा, यहाँ ये वाला पॉइंट क्या होगा, इसका कोऑर्डिनेट 0 कॉमा एक्स का वैल्यू 0 करोगे इसमें, तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, 2 होगा, है ना? 2। यानी ये 0 से, और यहाँ पे अगर हम मान लो एक्स का वैल्यू 3 लेते हैं, तो देखिए तो ये 3 पर क्या देगा बच्चा, एक्स का वैल्यू 3 पुट करो, 3 माइनस 1 2, और 3 माइनस 2 यानी 3 दे देगा। यानी ये आपका 3 पर ये थोड़ा ऊपर वाला वैल्यू देगा, मान के चलिए थोड़ा सा, फिर से ग्राफ बनाता हूं मैं। इसका ग्राफ अगर हम बनाएं तो आप ऐसे समझिए, ये ग्राफ आपका क्या होगा, इस तरह से होगा। ये आपका 0 पे 2 है, 1 पे ये 0 है, 2 पे भी ये 0 है, ठीक है? और यहाँ 3 ले लेते हैं, तो 3 पे ये कितना होगा, 3 पे देखिए तो 3 आ जाएगा, यानी ये वाई एक्सिस पे ये 3 है,
ठीक है। अब देखो तो यहां पर एक पॉइंट है जिसपे टेंजेंट क्या है, पैरेलल एफ डैश एक्स इक्वल टू 0, तभी ना x का वैल्यू 3/2 आया। 3/2 का मतलब 1.5। ये देखो 3/2 है ना, एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 लिखे हैं तो x का वैल्यू कितना 3/2 यानी 1.5। 1.5 कहां पे है, 1 और 2 के बीच में 1.5 होगा या नहीं होगा। हाँ इसका मतलब क्या दिख रहा है कि अगर फंक्शन क्वाड्रेटिक है तो इसके दो रूट्स जो है 1 और 2, इसके बीच में इसका डेरिवेटिव का एक रूट है। ये जो रूट है ये क्या है, डेरिवेटिव का रूट है, कह सकते हैं बिटवीन हाँ 2 रूट्स ऑफ fx इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 इक्वल टू 0, देयर इज ए रूट ऑफ इट्स डेरिवेटिव यानी एफ डैश एक्स इक्वल टू 0। क्या ये बात हम कह सकते हैं इस क्वाड्रेटिक के लिए, हाँ कह सकते हैं ना। अब हाँ देखो यहां पर तो हमने जानबूझ के क्वाड्रेटिक लिया था। अब हम हाँ दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं। लेट एफ एक्स इक्वल टू एक्स माइनस 1 इंटू एक्स माइनस 2 इंटू एक्स माइनस 3। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करिए, यहां से यहां तक क्या हो गया, एक्स स्क्वायर माइनस 3x प्लस 2 हो गया और यहाँ पे x माइनस 3 हो गया। अब आप इसको मल्टीप्लाई करिए तो क्या होगा, एक्स क्यूब माइनस 3x स्क्वायर प्लस 2x माइनस 3x स्क्वायर प्लस 9x माइनस 6। अगर आप इसको करेंगे तो एक्स क्यूब माइनस 6x स्क्वायर प्लस 11x माइनस 6 हो जाएगा। ये एफ एक्स हुआ या नहीं हुआ। हाँ अगर हम इस क्यूबिक का ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो ग्राफ आप देखिए, क्यूबिक ये वाला फंक्शन है, इसका एक्स क्यूब का कोफिशिएंट 1 है। 1 जब है तो ग्राफ कैसा आएगा बच्चा, एक पॉइंट 1 पे ये 0 है तो यहाँ 1 हो गया मान लेते हैं, दूसरा ये 2 हो गया, तीसरा ये 3 हो गया। इसका मतलब ग्राफ जो होगा है ना, इस तरह से सॉरी इस तरह से ग्राफ आएगा। 0 पर देखो तो पुट x इक्वल टू 0 तो -6 आ गया, 0 कॉमा -6 ए पॉइंट का कॉर्नर, इसको b मान लेते हैं, इसको c मान लेते हैं, इसको d मान लेते हैं। ठीक है। अब आप देखिए तो ये y इज इक्वल टू एफ एक्स इक्वल टू एक्स क्यूब माइनस 6x स्क्वायर प्लस 11x माइनस 6 का ग्राफ है। तो एफ एक्स इक्वल टू 0 अगर हम करेंगे तो x का वैल्यू क्या क्या आएगा, 1,2,3 आएगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, एफ एक्स इक्वल टू 0 हैज 3 डिस्टिंक्ट रूट। हाँ ठीक है ना। अब आप जरा देखिए तो इसको डिफ्रेंशिएट करिए, एफ डैश एक्स क्या होगा बच्चा, इसको डिफ्रेंशिएट थ्री क्या होगा, 3x स्क्वायर माइनस 12x प्लस 11। प्लस अब एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 करो तो क्या हो जाएगा, 3x स्क्वायर माइनस 12x प्लस 11 इक्वल टू 0। यहाँ पे x का वैल्यू देखिए तो क्या होगा, 12 प्लस माइनस ये हो जाएगा 144 माइनस 4 इंटू 3 इंटू 11 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 6 है ना, 6 हो गया। यानी 12 प्लस माइनस ये 144 माइनस कितना हो जाएगा, 4 तिया 12 गुना 11 132 1 डिवाइडेड बाय 6। तो 12 प्लस माइनस कितना हो जाएगा, ये 12 हो जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ 12 डिवाइडेड बाय 6। देखिए तो क्या हो जाएगा, ये 12 प्लस माइनस ये 2√3 हो जाएगा डिवाइडेड बाय 6। तो 2 कॉमन लोगे तो 6 प्लस माइनस √3 डिवाइडेड बाय 3 आ जाएगा। तो एक रूट आ गया 6 प्लस √3/3 और दूसरा आ गया 6 माइनस √3/3। बताइए तो ये वाला दोनों जो पोजीशन होगा कहाँ पे होगा। √3 का वैल्यू अगर आप 1.7 ले लेते हो है ना, 1.732 होता है, तो 6 प्लस 1.732/3 ये कितना हो जाएगा बच्चा,
7.732 डिवाइडेड बाय 3, ये कितना हो जाएगा? 2 से करो तो 2 पॉइंट समथिंग आ जाएगा कि नहीं? समथिंग, हाँ 2.5 समथिंग आया। 2.5 का लोकेशन ये हो गया, ठीक। हाँ और हाँ 6 माइनस 1.732 डिवाइडेड बाय, तो 6.17 ही करते हैं, तो ये कितना होगा? 4.3 1 डिवाइडेड बाय 3 करते हैं, उसको उड़ा देते हैं, ये हो गया 1 और 1, ये 1.2 आ गया। 1.2 का पोजीशन ये है। तो क्या दिख रहा है यहाँ पर आपको? क्या दिख रहा है? टेंजेंट पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिख रहा है। इस जगह पे क्या दिख हाँ रहा है? ग्राफ पे टेंजेंट पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिख रहा है कि नहीं? यानी एफ डैश हाँ एक्स टू 0 है, यहाँ पे भी एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 है। देखो तो जो पहला स्टेटमेंट हम लिखे थे, between two roots of any fx equal to 0 there exists at least one roots of its derivative। तो क्या इन दो हाँ रूट्स के बीच में इसका डेरिवेटिव का एक रूट है? क्या इन दो रूट हाँ के बीच में इसका डेरिवेटिव का एक रूट है हाँ या नहीं है? तो हाँ इसका जो है ना, इसी की चर्चा हम लोग करते हैं नेचर ऑफ क्यूबिक पॉलिनोमियल में। ये क्यूबिक है या नहीं है? हाँ क्यूबिक। ठीक है, तो हम लोग इसके बारे में डिस्कस करते हैं। ये बातें समझ में आ रही है? अब एक और बात, एक और एग्जांपल लेकर के मैं दिखाता हूं आपको। चलिए, लेट एफ एक्स इक्वल टू, तीसरा एग्जांपल ले लेता हूं, x माइनस 1, x माइनस 2, x माइनस 3, x माइनस 4। ठीक, यहां तक कितना आया था बच्चा? अभी एक्स क्यूब माइनस ये 6x स्क्वायर प्लस कितना था? प्लस प्लस कितना था? 11x। हाँ, 1 इंटू 2 2 हो गया, 2 इंटू 3 6 हो गया, और 11x 6 प्लस 1 6 प्लस 2 8, और 3 इंटू 1 3, तो 11 हो जाएगा। 11x। अब ये 6 हो गया, माइनस 6 इंटू कर दीजिए x माइनस 4, तो ये क्या मिल जाएगा आपको? दिस विल बी x का पावर 4 माइनस 6x क्यूब प्लस 11x स्क्वायर माइनस 6x, माइनस 4 से करेंगे तो माइनस 4x क्यूब, फिर ये माइनस माइनस प्लस 24x स्क्वायर, ठीक है, फिर माइनस 44x प्लस 24 कर देंगे, तो ऐड करने पर क्या मिल जाएगा? एफ एक्स, एक्स का पावर 4 माइनस 10x क्यूब, ठीक है, प्लस 35x स्क्वायर माइनस 50x प्लस 24, यही होगा ना एफ एक्स? अब एफ एक्स इक्वल टू 0 हम करते हैं। इफ एफ एक्स इक्वल टू 0, इसका मतलब x का कितने वैल्यू मिलेंगे? 1 2 3 4, 4 डिस्टिंक्ट रूट मिला। लेकिन एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 करेंगे तो क्या आएगा? 4x क्यूब माइनस 30x स्क्वायर प्लस 70x माइनस 50 इक्वल टू 0 होगा। ये क्यूबिक है, इसका मतलब यहां मैक्सिमम 3 डिस्टिंक्ट रूट्स मिल सकता है। हाँ अब जब आप इसको निकालोगे कि इसका रूट्स क्या होगा, तो आपको आप देखेंगे कि एक रूट हो सकता है 1 से 4 के बीच में हो, या 1 से 2 के बीच में हो, या 2 से 3 के बीच में हो, या 3 से 4 के बीच में हो। यानी 1 से 4 के बीच में ही इसका रूट होगा एफ डैश एक्स। आप अगर एफ डबल डैश एक्स इक्वल टू 0, अब मान के चलिए इसका रूट निकला अल्फा बीटा गामा, किसका? एफ डैश एक्स इक्वल टू 0, तो एफ डबल डैश एक्स इक्वल टू 0 जो होगा वो कितना होगा? 12x स्क्वायर माइनस 60x प्लस 70 इक्वल टू, ये क्वाड्रेटिक हो गया। यहाँ पे जो x का वैल्यू x1 और x2 मिलेगा, ये अल्फा बीटा के बीच में होगा, या बीटा गामा के बीच में होगा, या अल्फा और गामा के बीच में होगा। हाँ और एफ ट्रिपल डैश एक्स इक्वल टू अगर आप 0 करती हो तो क्या आ जाएगा? 24x माइनस 60 इक्वल टू 0, यानी x का वैल्यू 60/24 आएगा। 3 से करोगे 20/8 आएगा, है ना? 3 20 3 8 जा, फिर आप 4 5 जा, 4 2 जा, यानी ये 2.5, ये 2.5 जो होगा ये x1 और x2 के बीच में होगा।
ये बात समझ में आ रही है? हाँ ठीक है ना? तो ये हाँ ये एल्जेब्रिक सिग्निफिकेंस है। रॉलेस थ्योरम का ये एप्लीकेशन है। रॉलेस थ्योरम क्या बोलता है कि अगर एफ एक्स इक्वल टू 0 का जितना भी रूट्स हो, हाँ एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 का रूट्स जो होगा संख्या में उससे एक कम होगा। जैसे देखो यहाँ पे एक बात हम बता रहे हैं कि एफ एक्स इक्वल टू 0 का आपका कितने रूट्स आए, सॉरी एफ एक्स, सॉरी ये एफ डैश एक्स नहीं, ये एफ एक्स की बात कर रहा हूं, ये एफ एक्स की बात कर रहा हूं। ये एफ एक्स इक्वल टू 0 का 4 रूट आया ना, तो एफ डैश एक्स हाँ इक्वल टू 0 का देखो 3 रूट्स आएगा, और एफ डबल डैश एक्स इक्वल टू 0 का 2 रूट्स आएगा, और एफ डबल डैश एक्स इक्वल टू 0 का, एफ ट्रिपल डैश एक्स इक्वल टू 0 का 1 रूट आएगा। आप देख रहे हैं रूट्स की संख्या, जितनी बार आप डिफरेंशिएट करके 0 करते जा रहे हो, नंबर ऑफ रूट्स कम होता जा रहा है। कितना से कम होता जा रहा है? 1 से कम होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम डिग्री पावर 4 है, यहाँ पे मैक्सिमम पावर 3 है, यहाँ मैक्सिमम पावर 2 है, यहाँ मैक्सिमम पावर 1 है। तो एक एक पावर कम होता जा रहा है, तो नंबर ऑफ रूट्स एक एक कम होता जाएगा। आई बात समझ में? हाँ पहला बात क्या है कि इफ एफ एक्स इक्वल टू 0 हैज n distinct roots, then f dash x equal to 0 has n minus 1 distinct roots. F double dash x equal to 0 has n minus 2 distinct roots. F triple dash x equal to 0 has n minus 3 distinct roots, and so on। इस तरह से चलता जा रहा है। ठीक। दूसरा एप्लीकेशन क्या है? Between any two roots of fx equal to 0, there exist one roots of its derivative। नहीं समझे? जैसे देखो यहां पर अगर एफ डैश एफ एक्स इक्वल टू 0 का 4 रूट है, तो एफ डैश 0 का जो भी रूट्स आएगा वो इन्हीं चारों के बीच में होगा। हाँ अब देखो एफ डैश एक्स इक्वल टू 0 का जो 3 रूट आ रहा है, मान लो अल्फा बीटा गामा, तो एफ डबल डैश एक्स का ये जो 2 रूट है x1 और x2, वो इन्हीं तीनों के बीच में होगा कहीं ना कहीं। आई बात समझ में? हाँ ये एल्जेब्रिक सिग्निफिकेंस है, फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ रॉलेस थ्योरम है, और इस पे सवाल पूछे जाते हैं। आया बात समझ में? हाँ ठीक है। अब इसका कन्वर्स की बात करते हैं। If f dash x equal to 0 has n distinct roots, distinct real roots, यहाँ जो भी बात करेंगे हम रियल रूट्स की बात करेंगे, then fx, कन्वर्सली लिख देता हूं, कन्वर्सली मतलब उल्टा सोच रहे हैं, then fx equal to 0 will have n plus 1 distinct real roots। ठीक है ना? If f dash x equal to 0 has no real roots, then fx equal to 0 will have one real root। बात समझ आया? ये है कहानी बेसिकली। ठीक है ना? हाँ ठीक है। तो अब हम फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ रॉलेस थ्योरम की बात करने जा रहे हैं, या एल्जेब्रिक सिग्निफिकेंस ऑफ रॉलेस थ्योरम। तो पहला क्या है? पहला ये है, पहला जो है लिख देता हूं, इफ y इक्वल टू एफ एक्स सेटिस्फाइज, या मैं जो लिखने जा रहा हूं उसका फोटो खींच के भेज देता हूं, तुम एक बार पढ़ लो और देखो समझ में आता है या नहीं, उसके बाद हम आगे का डिस्कशन करेंगे। ठीक है ना? जो हम बता रहे हैं वो किताब से लिखने जा रहे हैं, उसको हम
फोटो खींच के भेज देते हैं। ठीक है। ठीक है, देख लो, पढ़ लो, पहला पेज को पढ़ो, 1.5 वाले को पढ़ना। पढ़ के बताओ, मैं मीटिंग को ओवर करता हूं, तुम दोबारा ज्वाइन कर लेना, ठीक है रिया? ठीक। ठीक, फिर 5 मिनट के बाद ज्वाइन कर लेना। ठीक है।